आज हम आपको यदि चलते फिरते समय या उठते बैठते समय घुटने से कट कट की आवाज़ आती है या घुटने में दर्द होता है तो उसे ठीक करने के लिए होम्योपैथिक में बहुत ही पावरफुल दवा के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसका रेगुलर प्रयोग करेंगे तो आपके घुटने से जो कट कट की आवाज़ आती है ये बिल्कुल सही हो जाएगी। इस दवा का प्रयोग करके बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम ठीक हुई है और इस दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो वीडियो को पूरा देखें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डिजीज से संबंधित कोई भी जानकारी लेना है तो रोज़ रात के 8 से 9 में लाइव आता हूँ, उसमें आके अपना सवाल पूछ सकते हैं या कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, होम्योपैथिक एट होम में आपका स्वागत है। मैं अभिषेक कुमार। आज हम आपको यदि चलते फिरते समय या उठते बैठते समय आपके घुटने से कट कट की आवाज़ आती है और आपके घुटने में पेन भी होता है तो उसे ठीक करने के होम्योपैथिक में बहुत ही पावरफुल दवा के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका प्रयोग करने से आपके ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। घुटने से कट कट की आवाज़ आने की प्रॉब्लम ये ओल्ड एज में ज़्यादा देखा जाता है, मतलब कि जिसकी एज 40 प्लस है उसमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है। लेकिन आजकल ये टीनेजर में भी होने लगा है, मतलब 25 से 30 साल वाले व्यक्ति को भी घुटने की से कट कट की आवाज़ सुनाई देने लगी है, जिसका मुख्य कारण होता है लाइफ स्टाइल में बदलाव या खान पान में सही से नहीं लेना, पोषक तत्व की कमी के कारण, जिसमें पोषक तत्व का सही से नहीं लेना, बंद डब्बा का खाना और विटामिन डी का कैल्शियम की कमी के कारण घुटने से आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। दोस्तों, कभी कभी आपको अगर घुटने से आवाज़ आती है या चलते समय या उठते बैठते समय तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, लेकिन कभी कभी घुटने से अगर कट कट की आवाज़ ज़्यादा आती है तो यह एक प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, अब हम जानते हैं जॉइंट से कट कट की आवाज़ क्यों आती है। जब दो हड्डी के जॉइंट में मूवमेंट होता है तो उन दोनों हड्डियों के बीच में फ्लूइड होता है, तो मूवमेंट के कारण उस फ्लूइड में एयर बबल बनते हैं। जब ये एयर बबल फूटते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है, जिसे हम क्रैकिंग साउंड कहते हैं। दोस्तों, यदि इस आवाज़ के साथ आपको किसी भी प्रकार का दर्द नहीं हो तो यह एक नॉर्मल साउंड है। यदि आपको इस आवाज़ के साथ कट कट की आवाज़ के साथ आपको दर्द होता है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। जनरली आपको ये आवाज़ उठते समय, बैठते समय, चलते फिरते समय या पालथी मार के जब बैठेंगे तो आपको उस समय ये आवाज़ सुनाई, उस समय आपको दर्द भी होगा। दोस्तों, कभी कभी आपको सीढ़ी पर चढ़ते समय कट कट की आवाज़ सुनाई देगी और जॉइंट पेन में दर्द होगा और आप तेज़ी से नहीं चल पाएंगे। और कभी कभी आपको कट कट की ज़्यादा आवाज़ सुनाई देगी और ज़्यादा जॉइंट में पेन भी होगा। अब हम जानते हैं इसके मुख्य लक्षण। यदि आपकी एज 40 प्लस है तो आपको घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी। यदि आप ज़्यादा मोटे हैं तो आपके घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी। यदि आपका कोई एक्सीडेंट हुआ है जिसके कारण आपके घुटने में चोट लग गई है तो उसके कारण भी आपके घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी और जॉइंट पेन होगा। यदि कोई व्यक्ति स्पोर्ट्स का काम करते हैं, यानी स्पोर्ट्स में ज़्यादा रनिंग का काम करते हैं, तो उस व्यक्ति को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। यदि आपकी एज 50 प्लस है यानी ओल्ड एज के हैं तो ओल्ड एज होने के कारण आपके घुटने का लुब्रिकेंट यानी घुटने में जो ग्रीस होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है, जिसके कारण आपके घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी। यदि आपके बॉडी में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी है तो आपके घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी। यदि आपको गठिया या ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो आपके घुटने से कट कट की आवाज़ सुनाई देगी। अब हम जानते हैं इसके लक्षण। आपको उठते बैठते या चलते फिरते या ज़्यादा तेज़ चलेंगे तो आपको घुटने से क्रैकिंग साउंड की आवाज़ आएगी। आप ज़मीन पर पालथी मार के नहीं बैठ पाएंगे। आपको सीढ़ी चढ़ते समय आपको प्रॉब्लम होगी। भारी सामान लेके ज़्यादा दूर तक नहीं चल पाएंगे। यदि आप ज़्यादा देर तक चलेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं दवा की ओर। तो पहली दवा का नाम है ब्रानिया 200। यूज़ करने का तरीका 4 बूंद सुबह में। दूसरी दवा का नाम है
लीडमपाल 200 यूज करने का तरीका 4 बूंद दोपहर में। और तीसरी दवा का नाम है रस्टक्स 200 यूज करने का तरीका 4 बूंद शाम में। और चौथी दवा का नाम है हेमियोकेल टैबलेट। यूज करने का तरीका 2 टैबलेट को 3 टाइम्स चूसना है, 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर में और 2 टैबलेट शाम में। चारों दवा का प्रयोग करके यदि आपके घुटने में ज़्यादा कट की आवाज़ सुनाई देती है या घुटने में दर्द होता है तो उसे ठीक करने के लिए पावरफुल दवा है। इस चारों दवा का प्रयोग करके आप घुटने के कट की आवाज़ को ठीक कर सकते हैं। यह एक रामबाण की तरह काम करेगा और यह दवा आपको तुरंत रिलीफ देगा। अब कुछ खान पान पे ध्यान देना है। अगर आपके घुटने से कट की आवाज़ ज़्यादा सुनाई देती है तो आपको खट्टा चीज़ बिल्कुल नहीं खाना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी का प्रयोग करना है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएंगे और यह पानी गुनगुना होना चाहिए। और रात में आधा चम्मच मेथी को फूलने दे दें और उसके बाद सुबह उठ के वो मेथी को अच्छी तरह चिबा के खाएं और उसका पानी पी लें। उपाय के साथ आप दवा का प्रयोग करेंगे तो यदि आपके घुटने से ज़्यादा कट की आवाज़ सुनाई देती है या घुटने में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है या घुटने में दर्द हो रही है, यह दवा आपको रामबाण की तरह काम करेगा। आपको इस प्रॉब्लम से बिल्कुल निजात मिल जाएगा। दवा लेने से पहले कोई नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेकर ही दवा का प्रयोग करें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। यह वीडियो आपकी जानकारी के लिए बनाया गया है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।